अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक सेट आया था मेरे पास 42 इंच और इसमें बैकलाइट लगानी थी। बैकलाइट लगाई तो इसमें जो है वीडियो नहीं थी। फिर इसमें मैंने क्या करा, चेक करा तो इसके कॉफ जो है ना, साइड कॉफ के वोल्टेज वगैरह नहीं थे। और फिर ये मैंने इसके प्रिंट बनाए और अल्हम्दुलिल्लाह ये बेहतरीन हो गया। अब आपके सामने ये चल रहा है बेहतरीन।